ओहो, कैंपिंग करना इतना आसान नहीं है, ठीक है। कैंपिंग का मज़ा लेना हो तो ये मुश्किलात इसका सामना करना पड़ेगा, ठीक। अल्लाहु अकबर, बहुत मेहनत के बाद भाई। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा दोस्तों, मैं पहुंच गया अपने लोकेशन पर और पहाड़ के ऊपर मैं आ गया। तो काफ़ी थक चुका हूं मैं, आपको अंदाज़ा लग रहा होगा, ठीक है। और बिल्कुल, और दोस्तों ये जगह एक बंदे ने रिकमेंड किया था कि आप वहां जाओ तो आपको आपकी तबीयत का जगह वो मिल जाएगा। तो मैं आ गया, अभी पहुंच गया बिल्कुल अभी। तो मेरे हिसाब से तो बिल्कुल परफेक्ट जगह है और हमारे हिसाब से बिल्कुल सही है। अब यहाँ पर करेंगे अपना कैंपिंग। और अभी थोड़ा थोड़ा बारिश भी स्टार्ट हो गया। अभी मैं आपको दिखाता हूँ, ये आप माहौल देख सकते हैं, इस तरह जगह है, ठीक है। अच्छा दोस्तों, अभी तक बारिश हो रहा था और मेरा मोटरसाइकिल बिल्कुल नीचे खड़ा है और मैं ऊपर तक आ गया। और बारिश के लिए मैंने ये बरसाती इस्तेमाल किया, ये मैंने पहना था अभी तक, ठीक है। अभी तो बारिश रुक गया और रास्ते में बहुत सारे लोगों ने ये बताया कि भाई बारिश स्टार्ट हो जाएगा। उसका मतलब था कि भाई आप जाते हो, लेकिन अगर बारिश स्टार्ट हो गया तो फिर आप क्या करोगे। हमारा तो मकसद बारिश से है, बारिश स्टार्ट हो गया तो और मज़ा आएगा। अभी तक तो हो रहा था, अभी स्टार्ट हो गया। चलो देखते हैं, अब यहाँ पर अपना टेंट लगाते हैं और अपना कैंपिंग स्टार्ट करते हैं, ठीक है। ये है हमारा सब कुछ, ठीक है। इसी में सब कुछ पड़ा है, अभी टेंट लगाते हैं। अच्छा दोस्तों, टेंट लगने वाला है, आप देख सकते हैं, लेकिन हवा बहुत ज़्यादा है और टेंट उड़ने वाला है, ठीक है। मैं तो कोशिश करता रहता कि ये मैं काबू करूं, लेकिन हवा बहुत ज़्यादा है और ये चीज़ है, इससे ये मजबूत हो जाता है। तो ये तो पहाड़ है, तो पहाड़ की वजह से ये अंदर भी नहीं जाता। मैं आपको दिखाता हूँ, आप देख सकते हैं, ये चीज़ आप देख ली, इससे ये थोड़ा मजबूत हो जाता है, लेकिन ये अंदर जाता नहीं है। वो दूसरा तरफ इस तरह किया, ये आप देख सकते हैं, ये थोड़ा कोशिश किया और हो गया, ऊपर से पत्थर लगा दिया, ठीक है। लेकिन यह मसला यह बिल्कुल नहीं हो सकता, बहुत सारी जगह भी चेंज कर दी। और या अल्लाह खैर, हवा है बहुत ज़्यादा और हमारा काम बन गया बहुत मुश्किल। हाँ, अपना कोशिश करते हैं, किसी भी तरीके से ये काबू करना पड़ेगा, तो फिर हम बाद में अपना कैंपिंग करेंगे। पता नहीं, काफ़ी मुश्किल है, तो हवा बहुत ज़्यादा है, काबू करना मुश्किल है इस चीज़ का। लेकिन मैं पत्थर ढूंढ लेता हूँ, अगर मिल गया। अच्छा दोस्तों, आज जो है ना हमारा कैंपिंग हवा की वजह से काफ़ी मुश्किल बन चुका है, ठीक है। लेकिन इंशाल्लाह हम कोशिश करते हैं, इंशाल्लाह सक्सेस ही करेंगे, ठीक है। बाकी हवा ने काम बहुत मुश्किल बनाया है। अभी तो थोड़ा सा रुक गया, लेकिन ये आप टेंट देख सकते हैं, ये देखिए आप, उड़ने वाला है, ठीक है। मैंने पत्थर रख के इसको इशार किया है,
बाकी देखते हैं आगे क्या होता है। अगर हवा थोड़ा सा भी स्लो हो गया तो आसानी हो जाएगी। ये हमारे पास पड़ा है दोस्तों, पहले आने से पहले मैंने इसको तैयार किया था। ये हमारे पास पड़ा है अदरक और लहसुन, इसको मिक्स किया है। ठीक है, अब इसको डालते हैं इसमें। और ये थोड़ा सा सरका है, इसमें आप नींबू भी डाल सकते हैं, और अगर नींबू ना हो आपके पास तो इसमें थोड़ा सा सरका वो भी डाल सकते हैं। ठीक है, अब इसको मिक्स करते हैं सही तरीके से। सही हवा आप देख सकते हैं दोस्तों, अल्लाह खैर करे। अच्छा दोस्तों, काफ़ी काम हो चुका है। अब चरक का थोड़ा इंतज़ार करना है ताकि वो नरम हो जाए। ठीक है, क्योंकि उसमें हमने अदरक लहसुन और साथ में सरका डाला है। तकरीबन 10-15 मिनट हो चुका है और इंतज़ार भी करते हैं ताकि वो नरम हो जाए, तो फिर पकाने में काफ़ी आसानी होगी। ठीक है, और उस वक्त तक मैं आपको यहाँ का माहौल दिखाना चाहता हूँ। ठीक है, यहाँ कुदरती खूबसूरती आप देख सकते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ। भाई हालात है ख़राब बहुत ज़्यादा। ठीक है, अल्लाह अकबर, टेंट काबू करना काफ़ी मुश्किल हो चुका है। अल्लाह भाई, एक तरफ भी ऊपर चला गया ना, एक तरफ भी, तो ये गर्म तेल ही हमारे ऊपर आ जाएगा। मैंने तो अपना कोशिश किया ही मजबूत करने का, लेकिन फिर भी हालात है खंबीर, ख़राब हालात है, मुश्किल। इतना तेज़ हवा में यहाँ पर कैंपिंग में पहली बार देख रहा हूँ, अल्लाह खैर करे। ओहो हो अल्लाहु अकबर, या अल्लाह खैर, या अल्लाह खैर, या अल्लाह खैर। कुकिंग को थोड़ा स्टॉप करो या क्या करो आप? ये
तो टेंट को क्लोज करते हैं और थोड़ा साइड पे करते हैं काम, ठीक है। ये इस तरह बीच में छोड़ दिया, इतना हवा, ठीक है। कैंपिंग करना इतना आसान नहीं है, ठीक है। कैंपिंग का मज़ा लेना हो तो ये मुश्किलात इसका सामना करना पड़ेगा, ठीक है। सब कुछ छोड़ गया। टेंट मेंट जो भी है वो सब कुछ मैंने अपनी वो बंद कर दिया, ठीक है। हवा बहुत ज़्यादा था, उसको टेंट को काबू करना बिल्कुल पॉसिबल नहीं था, तो इसलिए जो स्टार्ट किया था खाना बनाना वो तो कंप्लीट करके जाएंगे, खाना बनाएंगे इंशाल्लाह। लेकिन अगर अब बारिश हो गया तो फिर बारिश का मसला है, पहले हवा का मसला था, टेंट खुलने वाला था। मुश्किलात बहुत थी, लेकिन अभी कमाल का खुशबू आ गया तो दिल खुश हो गया। और अब मेरे ख्याल से हवा भी बंद हो गया, लेकिन हमारा काम थोड़ा मुश्किल बना दिया इस चीज़ ने। अच्छा दोस्तों, हमारा खाना हो गया बिल्कुल तैयार, ठीक है। और टेंट वेंट कुछ भी नहीं है अभी के टाइम, आज था लेकिन अभी के टाइम नहीं है। आपको सब कुछ बता दिया, ठीक है। सारा हाल आपने अपने आंखों से देख लिया। बाकी हमारा खाना तैयार हो चुका है, अब खाते हैं। अल्लाह अकबर, बहुत मेहनत के बाद भाई। अल्लाह अकबर, बहुत गर्म है भाई। دا خو ریکارډم شو، خیر دی. ګرم دی، خیال کوه چې څنګه دی، صحیح نه دی.